एक गलती जिससे इंसान को मौत भी आ सकती है और वो है चोकिंग को इग्नोर करना। अगर कोई शख्स खाना खाते हुए खांसता है तो इसका मतलब उसकी सांस की नाली खुली हुई है और वो सेफ है। लेकिन अगर अचानक उसकी खांसी बंद हो जाए, आवाज ना निकल पाए और उसके हाथ गले पर आ जाए तो इसका मतलब अब उसकी सांस की नाली खाना फंसने की वजह से ब्लॉक हो चुकी है और ऑक्सीजन नहीं मिल रही। इसी को कहते हैं चोकिंग। इस दौरान इंसान का एक एक सेकंड कीमती होता है। उस वक्त आपका एक सही कदम अगले की जान बचा सकता है। वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि वो सही कदम कौन सा है।